यकीन करके तो देखो तुम अपनी हस्ती पर, यकीन करके तो देखो तुम अपनी हस्ती पर, बदलने लगते हैं सब फैसले मुकद्दर के। जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है यूट्यूब चैनल अभिज्ञान क्लासेस पर। आप सभी को मेरा नमस्कार, सादर अभिवादन। आशा है कि आप सभी लोग बहुत ही बेहतरीन होंगे, आप सभी का स्वास्थ्य बहुत ही उत्तम होगा दोस्तों। और उम्मीद करता हूं कि आप सभी की इलाहाबाद हाई कोर्ट से संबंधित जो तैयारी है, जो अध्ययन आपका है, वो बहुत ही अच्छा चल रहा होगा, सुचारू रूप से चल रहा होगा। दोस्तों, आज मैं अपने इस वीडियो में बात करने वाला हूं इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी और स्टेनो की जो पोस्ट हैं उनके लिए रिटन एग्ज़ाम के बाद जो टाइपिंग होती है, वो उस टाइपिंग के विषय में मैं आपसे अपना अनुभव साझा करने वाला हूं कि कैसे मैंने टाइपिंग टेस्ट पास किया और टाइपिंग से जुड़ी हुई जो बातें हैं वो ध्यान रखने योग्य कौन सी बातें हैं, कि किन बातों को लेकर हम अपने मन में उनको सब संजोएं, बिठाएं, कि जिससे हमारी टाइपिंग बहुत ही बेहतर हो। अगर हम टाइपिंग में नॉविस हैं, नौसिखिए हैं, हमने अभी अभी शुरू की है, या हमारी टाइपिंग पहले से चल रही है, स्पीड नहीं आ रही है, तब हमें क्या करना चाहिए। तो कुछ चीज़ें हैं, मैंने खुद साझा अपना अनुभव मैं आपसे साझा करने वाला हूँ। और दोस्तों, बहुत लोगों के मन में भ्रम रहता है कि ये जो टेस्ट होना है ये कैसे होना है, कब होना है। हालांकि जो अथॉरिटी है इलाहाबाद हाई कोर्ट, इन्होंने अपनी जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन था उसमें इन्होंने साफ साफ लिखा हुआ है कि ये जो टाइपिंग टेस्ट है वो कैसे होना। चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं आगे। कि दिया हुआ जो नोटिस है उसमें स्टेज सेकंड का जो टाइप टेस्ट होना है, सी के लिए है, स्टेनो के लिए है, ग्रुप सी के लिए और स्टेनो के लिए, तो वो लिखा हुआ, साफ साफ लिखा हुआ है कि हिंदी एंड इंग्लिश टेस्ट, हिंदी एंड इंग्लिश टेस्ट ऑन कंप्यूटर फॉर द पोस्ट ऑफ कैटेगरी सी। ठीक है दोस्तों, shall be held on the date to be notified after the declaration of the result of stage फर्स्ट रिटन एग्जामिनेशन। जो रिटन एग्जामिनेशन आपका होना है स्टेज फर्स्ट में, जिसकी अभी तक कोई डेट निर्धारित नहीं हुई है, तो उस एग्ज़ाम के बाद रिटन एग्ज़ामिनेशन जो होगा उसके रिज़ल्ट के डिक्लेयर होने के बाद आपको नोटिफाइड किया जाएगा, इसके लिए नोटिफाई किया जाएगा। टाइप टेस्ट के लिए स्टेज सेकंड के लिए नोटिफाई किया जाएगा। जो भी अभ्यर्थी, जो एप्लीकेंट हैं, वो जो सफल होंगे इस एग्ज़ाम में, रिटन एग्ज़ाम में, उनके लिए नोटिस जारी किया जाएगा और टाइपिंग की डेट आपको बताई जाएगी, जो कि एक नॉर्मल सा प्रोसीजर है। रिज़ल्ट की लगभग 15 दिन, 10 से 15 दिन का वो समय देंगे। उसके बाद आपकी टाइपिंग शुरू हो जाएगी, टाइपिंग टेस्ट आपके शुरू हो जाएंगे, चाहे स्टेनो के लिए हो, चाहे ग्रुप सी के लिए हो, ग्रुप सी में जूनियर असिस्टेंट और पेड अप्रेंटिस के लिए। दोस्तों, इसके साथ साथ ही अब मन में सवाल उठता है कि टाइपिंग जो होगी वो कैसे होगी, कितने वर्ड्स हैं या कितना, वो उन्होंने सबसे पहले ये बताया भी है कि जो टाइपिंग हिंदी की है वो 25 वर्ड पर मिनट है और जो अंग्रेजी के लिए है वो 30 वर्ड पर मिनट है। तो दोस्तों, बहुत ही सरल भाषा में मैं आपको समझाने वाला हूँ। आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, हमें सपोर्ट करते रहिएगा और इस भर्ती से जुड़ी हुई कोई भी अपडेट पाने के लिए, स्टडी मटेरियल फ्री में पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, जिससे आपको जो भी हमारे वीडियोज़ हैं आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों, इन्होंने ये भी बताया है कि द कैंडिडेट विल बी प्रोवाइडेड अ पैसेज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 250 वर्ड्स फॉर हिंदी टाइप टेस्ट टू बी टाइप्ड विद इन 10 मिनट्स ऑन कंप्यूटर। सिमिलरली कैंडिडेट्स विल बी प्रोवाइडेड अ पैसेज ऑफ अप्रॉक्सीमेटली 300 वर्ड्स फॉर इंग्लिश टाइप टेस्ट। कि दोनों के लिए, हिंदी के लिए 250 वर्ड दिए जाएंगे, टाइपिंग टेस्ट के लिए जो 10 मिनट में करने होंगे अभ्यर्थी को, उसी तरीके से अंग्रेजी में लगभग 300 शब्दों का एक पैरा दिया जाएगा, पैसेज दिया जाएगा, जो हमें अंग्रेजी के लिए करना होगा, टाइप टेस्ट करना होगा, और वो भी 10 मिनट में करना होगा। अगर हमारी स्पीड अच्छी है, हम बेहतर कर रहे हैं, तो हम उसको पहले भी कर सकते हैं, समय से पहले भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, आगे उम्मीद करता हूँ ये समझ में आ गया होगा। और फिर एक सवाल ये उठता है कि जो हिंदी है, हिंदी की जो टाइपिंग है वो किस फॉन्ट पे होनी है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं, कृतिदेव होता है, रेमिंगटन गेल आता है मंगल में, और इनस्क्रिप्ट भी आता है। इसके अलावा और भी फॉन्ट्स चलते हैं बहुत सारे। तो ये हिंदी जो है वो किस उस पे होनी है, किस फॉन्ट पे होनी है। तो दोस्तों, इसका भी इन्होंने सीधे सीधे लिखा हुआ है नोटिफिकेशन में। कोई भी डाउट हमारे मन में नहीं रहना चाहिए कि ओनली इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट
ऑन मंगल फॉन्ट। मंगल फॉन्ट में जो इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट होता है वही यूज़ किया जाएगा हिंदी टाइप टेस्ट के लिए कंप्यूटर पर। और ये टेस्ट, दोनों टेस्ट ऑनलाइन मोड में होने, और जो कंटेंट है वो भी कंप्यूटर स्क्रीन पर आपको प्रोवाइड कराया जाएगा। तो टाइपिंग से संबंधित कोई भी डाउट हमारे मन में नहीं होना चाहिए। कि एक बार फिर से मैं समराइज़ किए दे रहा हूँ कि 250 वर्ड्स हिंदी में, 300 वर्ड अंग्रेजी में आपको 10 मिनट में करने हैं। इनस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट मंगल फॉन्ट का आपको हिंदी टाइप के लिए दिया जाएगा, हिंदी टाइप टेस्ट के लिए दिया जाएगा। तो इसलिए आप अपनी कमर कस लीजिएगा, जुट जाइएगा, क्योंकि रिटन टेस्ट भी है, रिटन टेस्ट की भी तैयारी साथ में ही करनी है। टाइपिंग के लिए आपको समय ज़्यादा नहीं मिलने वाला है, तो टाइपिंग टेस्ट की भी आपको तैयारी, टाइपिंग की भी तैयारी आपको करनी ही है साथ साथ। अगर आपने अभी तक शुरू नहीं की है टाइपिंग, तो आप अपनी तैयारियों में जुट जाइएगा। टाइपिंग के लिए कम से कम 1 घंटा, आप आधे घंटे या जैसा भी आपके पास समय हो, तो कम से कम 1 घंटा में, अगर आपने शुरू नहीं की है तो मैं आपको अपनी राय देना चाहूँगा कि आप 1 घंटा कम से कम डेली करिए ही, अगर आपने शुरू नहीं की। और अगर आपकी स्पीड आती है, मीडियम है या एवरेज में है, तो आप अपने हिसाब से उसको देख सकते हैं। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो में कि हमने बात आगे की हुई है कि टाइपिंग हम कैसे सीखें। अब मैं अपना अनुभव साझा करने वाला हूं कि कैसे मैंने सीखी टाइपिंग, क्या किया मैंने, और टाइपिंग करते समय किन बातों का हमें ध्यान रखना चाहिए। और जो टाइपिंग अगर हम हमने अभी नहीं शुरू किया, तो हम शुरुआत कैसे करें टाइपिंग सीखने की। और अगर हमारी टाइपिंग अच्छी नहीं हो रही, स्पीड हमारी अच्छी नहीं, तो उसको कैसे बढ़ाएं, टाइपिंग कौन से फॉन्ट पे होगी, मैंने इसकी चर्चा कर ही ली आपसे। और टाइपिंग करते समय में हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं हमें ध्यान में रखने होते हैं, तब हम एक बिना तनाव के टाइपिंग हम आसानी से कर सकते हैं, और एक अलग सा माहौल हमें लेकर चलना होता है। तो दोस्तों मैंने बात की कि क्या करें, कि अगर हम नौसिखिए हैं, हमने शुरू की है टाइपिंग करना, तो सबसे पहले हमारी बात आती है कि हम अपने कीबोर्ड को जानें। कीबोर्ड पे हमें टाइपिंग करनी है, कीबोर्ड को जाने, और उसमें स्पेशली वो दिया होता है, माफ़ कीजिएगा, F एंड J कीज़। उस पर नीचे आप जब देखेंगे थोड़ा सा उभार होता है, तो वो 2 कीज़ आपको ध्यान में रखनी होती हैं। अगर आप घर पे ही टाइपिंग कर रहे हैं तो आपको कीबोर्ड को जानना है, पहले कीबोर्ड कौन सी बटन कहाँ पे है, शिफ्ट कितनी होती हैं, अल्टर कितने होते हैं, स्पेस बार कहाँ होता है, बैक स्पेस क्या होता है, ये सारी जो बातें हैं, ये सारी जो कीज़ हैं। इसके बाद कीबोर्ड में सबसे पहले होम रो जो होती है वो, और टॉप रो होती है, बॉटम रो होती है। जैसे ये आपका कीबोर्ड दिया हुआ दोस्तों, तो इसमें जो ASDF जिस पे लिखा हुआ है, ये जो आपकी लाइन है, ये होम रो आपकी है। तो आपकी फिंगर्स, ये ASDF जो लेफ़्ट हैंड की फिंगर्स इस पे होनी चाहिए। GH है, छोड़ दी जाएंगी, फिर J से आपकी फिंगर शुरू होंगी, JKL, और इसके बाद जो ये @ जिस पे बना हुआ है, उसके बाद आपकी राइट हैंड की फिंगर्स आती हैं। और फिर अगर दोस्तों ये जो हम बात कर रहे हैं, फिर ये जो ग्रीन कलर में जो आपको सेगमेंट दिख रहा है, कीबोर्ड का हिस्सा जो दिख रहा है, यहाँ पर जो भी ग्रीन कलर की, इधर ग्रीन कलर में है लेफ़्ट साइड में, तो ये यहाँ पर आपकी जो बायां हाथ है उसकी छोटी उंगली आपकी होगी, और ये सारी कीज आप इस उंगली से दबाएंगे, छोटी वाली से। फिर अगर हम रेड कलर पे आते हैं, तो रेड कलर की जो कीज़ हैं, ये W है, S है, X है, और ऊपर 3 बना हुआ है, तो ये रिंग फिंगर से होगा बाएं हाथ की। फिर आगे येलो कलर की बात करते हैं, तो ये हमारी मिडिल फिंगर से आएंगे। और फिर जो नीले कलर में है, ये इधर की 2 जो ये बनी हुई हैं, 2 रोज़ हैं, RTFGVB, ये हमारी इंडेक्स फिंगर से होंगी बाएं हाथ की। फिर दोस्तों यहाँ से हम देखते हैं YU और YUHJNM, ये जो हैं ये जो जिन पे मैंने ये घेरा किया हुआ है, YUHJNM, तो ये आपको राइट हैंड की इंडेक्स फिंगर से, जो तर्जनी होती है, उससे आपको कवर करनी है। इसके बाद अगर हम बढ़ते हैं येलो की तरफ, येलो जो ये बना हुआ घेरा दूसरा बनाया IK, और उसके नीचे
कॉमा है, सेमीकोलन है, ऊपर 9 लिखा हुआ है, तो ये आपको जो बड़ी उंगली होती है, मध्यमा जो होती है आपकी मिडिल फिंगर, उससे आपको कवर करनी होती हैं। इसके बाद दोस्तों ये जो हैं ब्रैकेट के नीचे है OL, ये जो उंगलियां, ये जो बटन आपको दिख रही है ये आपको रिंग फिंगर से हैं। और उसके बाद जो आपका इधर का सेगमेंट दिख रहा है ग्रीन कलर वाला जो ये दिख रहा है, तो ये आपको सबसे छोटी उंगली जो है राइट हैंड की, इनसे कवर करना होता है। आप अगर टाइपिंग कर रहे होंगे तो मुझे ज़्यादा बताने की ज़रूरत नहीं है ये सारी चीज़ें, और आप आसानी से कर लेंगे। मैं बस बाकी चीज़ें हैं मैं आपको बता दे रहा हूँ कि सबसे पहले हमें ये ध्यान रखना है कि हमारी कीज़ कहाँ पे कौन सी हैं कीबोर्ड में, होम रो, टॉप रो, बॉटम रो। उसके बाद जो स्पेस बार है हमें वो हमेशा दाएं हाथ के अंगूठे से इस्तेमाल करना है, क्योंकि ये दोनों हमारे दोनों अंगूठों से हम कर सकते हैं। इसको बाएं से भी कर सकते हैं, दाएं से कर सकते हैं, लेकिन बेहतर क्या है, जैसा मैंने किया हुआ है कि दाएं हाथ के अंगूठे का इस्तेमाल हमें बराबर करते रहना चाहिए स्पेस बार के लिए, जो बड़ी सी बटन होती है नीचे। टाइपिंग करते समय आपके बैठने का तरीका कैसा है कि आप कैसे बैठे हुए हैं। आपको चाहिए कि जो लकड़ी की कुर्सी होती है उस पर आप बैठें तो कमर आप बिल्कुल सीधी रखिए, और एक मतलब प्रॉपर पोस्चर होना चाहिए कंप्यूटर से स्क्रीन के सामने। आपका सीधे बैठने का तरीका होना चाहिए। जो आपके हाथ हैं उनको कैसे आप रखते हैं, तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखनी है। फिर दोस्तों टाइपिंग करते समय कीबोर्ड की तरफ हमें बिल्कुल भी नहीं देखना है। कीबोर्ड अगर हम देखेंगे तो हमारी टाइपिंग की स्पीड पर असर पड़ता है। तो कीबोर्ड की तरफ नहीं देखना, हमें किधर देखना है, स्क्रीन की तरफ देखना है। अगर ऑनलाइन मैटर आप कर रहे हैं तो ऑनलाइन तो स्क्रीन पे आएगा ही, और अगर आप हार्ड कॉपी से टाइपिंग सीख रहे हैं, हार्ड कॉपी कोई किताब रखे हुए टाइपिंग की या कोई और मैटर आप अलग से रखें, तो मैटर की तरफ देखें हम। कीबोर्ड की तरफ हमें बिल्कुल भी नहीं देखना है। बाकी काम आपको, अगर हम सोचते हैं कि हम कीबोर्ड की तरफ देखेंगे नहीं तो हम कैसे करेंगे, तो ये काम आपके हाथों का है, आपके हाथों का है, आपके दिमाग का है। आपका ब्रेन निर्देश देगा आपके हाथों को, और आपके हाथ जो हैं वो टाइपिंग करेंगे। आपको देखना नहीं है कीबोर्ड की तरफ। हाथों को कभी भी कीबोर्ड के सहारे ना रखना, कि हमें अपने हाथों को कीबोर्ड के सहारे कभी भी नहीं रखना चाहिए। फिर बैक स्पेस की का जो प्रयोग हम करते हैं वो कम से कम करें। जहाँ पर ज़रूरी हो वहाँ पर करें, और हम कोशिश करें कि ज़रूरी पड़े ही ना। जितनी कम ज़रूरत होगी बैक स्पेस की आपके लिए उतना ही बढ़िया है, क्योंकि अगर आपकी आदत एक बार लग जाती है बैक स्पेस की का प्रयोग करने की, तो वो आदत बढ़ती ही जाती है और आप बार बार बैक स्पेस की का प्रयोग करेंगे, जो आपकी स्पीड पर भी असर डालता है, आपकी एक्यूरेसी पर भी असर डालता है। और दोस्तों अगर हम हार्ड कॉपी से कर रहे हैं या कैसे भी करें, तो हमें एक ही पैराग्राफ को बार बार नहीं करना है। एक या दो बार कर लिया बहुत है, फिर हमें नए पैराग्राफ पकड़ना चाहिए, क्योंकि उससे नए शब्द आपके सामने आएंगे, नए शब्दों को टाइप करने का आपको तरीका पता चलेगा, नए शब्द आपके दिमाग में आएंगे। तो एक पैराग्राफ को बार बार नहीं करना है। ज़्यादा फोर्सफुली हमें कीज़ को नहीं दबाना है। कीबोर्ड की जो कीज़ हैं उन्हें फोर्सफुली नहीं दबाना है, क्योंकि अगर हम दबाते हैं तो कभी कभी ऐसा होता है कीबोर्ड में हम थोड़ा दब गई तो वो एक ही लेटर बार बार टाइप होते जा रहा है, वो टाइप ही होते जा रहा है, फिर हमें बैक स्पेस दबाना पड़ता है। तो बलपूर्वक हमें कीज़ को नहीं दबाना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि अगर हम घर पे कर रहे हैं ठीक है, कोई ज़्यादा तनाव नहीं होता है, लेकिन अगर हम यहाँ से सीख कर जाते हैं और आपको टाइपिंग का मौका मिलता है, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी लोग जो वीडियो देख रहे हैं सभी को मौका मिले टाइपिंग करने का, तो आपकी जहाँ पर टाइपिंग होगी, जिस रूम में होगी, वहाँ पे अचानक से सभी लोग एक साथ टाइपिंग करने लगते हैं, तो वो थोड़ा सा हमारा जो मन है ये इधर उधर होने लगता है। तो आपको मन को मजबूत रखना है कि हमें बाह्य वातावरण से बिल्कुल प्रभावित नहीं होना है, कि कुछ भी बाहर चल रहा है हमसे उससे नहीं मतलब है, हम खुद क्या कर रहे हैं हमें उससे मतलब है। और हमें अपने ऊपर ही ध्यान देना, हमें उन चीज़ों से बिल्कुल दूर जाना है, अपने आप में रम जाना है। तो हमें अंदर से कोई तनाव नहीं रखना है, और जो बाहर का एटमॉस्फेयर है उससे हमें प्रभावित नहीं होना। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात है, जो आप अभी नहीं, जब आप टाइपिंग टेस्ट रूम में जाएंगे कभी, तब आपको ये चीज़ मालूम देगी। दोस्तों फिर कुछ की पॉइंट्स हैं कि हमें स्क्रीन से उचित दूरी बनाकर बैठनी है। ज़्यादा इतना दूर भी नहीं बैठें कि हमें दिखाई नहीं पड़ रहा है क्या लिखा हुआ है, क्या मैटर है। एक उचित दूरी हो कि हमारी आंखों पर प्रभाव ना पड़े। स्क्रीन की ब्राइटनेस को अपने अनुसार समायोजित रखें, जितने में आपको कंफर्ट हो, आराम हो, उतने में आप स्क्रीन ब्राइटनेस उसको रखें। रात में कर रहे हैं तो आप लो ही रख सकते हैं, ब्राइटनेस को कम रखें।
हमारे उंगलियों के नाखून ज़्यादा बड़े नहीं होने चाहिए। बहुत लोग हैं वो शौकिया रखते हैं, मोस्टली जो हमारी बहनें हैं, जो लेडीज़ हैं, वो ज़्यादा रखती हैं बड़े नाखून। तो हमें ये बड़े नाखूनों से टाइपिंग अच्छी नहीं हो पाती है, और टाइपिंग करते समय हमें ज़्यादा किसी से बातें नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, ये मेरा निजी अनुभव है कि मैंने टाइपिंग दी है, जूनियर असिस्टेंट 2016 में दी, मैं उसमें असफल रहा। फिर मैंने 2017 हाई कोर्ट में भी दी टाइपिंग, मैं उसमें भी असफल रहा। 2019 में मैंने टाइपिंग दी हाई कोर्ट की, मैं उसमें सफल रहा। तो ये मेरा निजी अनुभव है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है, आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ साझा कीजिएगा, और हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहिएगा। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।